ओके दोस्तों, तो आज की इस न्यू वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि अगर आपके पास Redmi 14C स्मार्टफोन है और उसमें रिंगटोन कैसे सेट करें, रिंगटोन कैसे चेंज करें। तो सबसे पहले सेटिंग ऐप ओपन करिए, फिर स्क्रॉल करके नीचे आइए, साउंड्स एंड वाइब्रेशन करके एक ऑप्शन मिलेगा, तो इस पर क्लिक करिए। फिर सबसे नीचे में आइए, यहाँ पे आपको रिंगटोन का ऑप्शन मिलेगा। बाकी दोस्तों ढूंढने पर भी रिंगटोन का ऑप्शन नहीं मिल रहा है, तो बैक करके सेटिंग के होम पेज पे आइए, फिर सबसे ऊपर में सर्च बार दिया गया है, तो इस पर क्लिक करिए और यहाँ पे आप रिंगटोन बेसिकली सर्च करोगे तो ऑप्शन जो है वो आ जाएगा। फिर इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद सबसे ऊपर में क्लासिक थीम्स में भी आपके फ़ोन में डिफ़ॉल्ट टोन्स करके भी आ सकता है, तो इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद कंपनी की तरफ से जितने भी सारे टोन्स दिए जाते हैं वो सभी के सभी यहाँ पे शो करने लगेगा। आप इनमें से किसी पर भी क्लिक करके उसे सेट कर सकते हैं। वहीं पर दोस्तों आप अपने फ़ोन से कोई सॉन्ग, कोई रिंगटोन सेट करना चाहते हैं तो ऑन दिस डिवाइस वाले ऑप्शन पे क्लिक करिए। फिर जो भी सॉन्ग आप सेलेक्ट कीजिएगा उस पर टिक करिए। टिक करने के बाद वो सॉन्ग जो है वो सेट हो जाएगा।